बाइक का ब्रेक मारने से जो पिछला व्हील या अगला व्हील से जो साउंड आता है ना या बजता है, उसे हम कैसे दूर कर सकते हैं, इसके बारे में जानकारी है। देखिए दोस्तों, इसी प्रकार से ब्रेक्स को काट लें, ऊपर से ही काटें, उसके बाद लगाएं। फिर उसके बाद बारिश के समय जैसे बजता है, पानी पड़ने से पिछले व्हील के ड्रम के अंदर से वो नहीं बजेगा। इसी प्रकार से ही आपसे ही फिट करें। शोरूम चला थे मैं कौन कहा थे कौन छाट ऐसा नहीं कह रहा वो सारी बंदी गलत है, बस मेरा जिससे पाला पड़ा उसका सोच अलग है, कड़क है। चाहिए प्राड़ा या पेंटिंग तो सिंपल में क्यूट है, सब नहीं करूंगा तो बेटी को फुल छूट है। लूट लगे लिए बीबी आजा फट से लूट ले, जैसी बंदी चाहिए थी तू वैसी दिख रही है। सोलमेट के सामने तेरे चैटिंग में क्या लिख रही है, क्या तो दिख रही है, कोई भी दिख रही है। मोड़ने पर खूबसूरत पैरों पे तेरे पायल है, आयल है दिल मेरा तेरे प्रेम पर चढ़ने से मेरे रात को उजाला कर देती चाल। तुझसे प्यार कितना करता हूँ पहले जान ले, तू सब मेरे पीछे लेकिन मेरे रखवान करेगी रुका मुझे हमने मम्मी को झूठ बोल के छावे के दुकान पे, पापा ने पकड़ा तुझे दारू के दुकान पे, इससे ज्यादा बोलूंगा तो छोड़ देगा चल के। नथली चार्ज नहीं क्या गाना सुना इसमें गाना बोला पगला से हाँ 12-1 बजे रात के बजा दूँगा तेरा भैया लगता सब कुछ खंडर है, जब भी साथ होती है तो फिर तो बारिश और फिर ठंडर है। मुझे सिर्फ तेरी हंगर है, तेरा प्यार मेरे लिए अगली गहरा समंदर है। करेगी रुका बोले हम मम्मी को झूठ बोल के छावे के मकान पे, पापा ने पकड़ा तुझे दारू के दुकान पे, इससे ज्यादा बोलूंगा तो शॉर्ट हो जाएगा चांद पे। करेगी रुका बोले हम मम्मी को झूठ बोल के छावे के मकान पे।